एक दिन एक तोता और एक कबूतर एक दरख्त पर मिले। तोता बहुत रंग बरनिगा और बातूनी था, जबकि कबूतर सादा और खामोश मिजाज का। तोते ने फखर से कहा, मुझे देखो, लोग मुझे पसंद करते हैं क्योंकि मैं बोल सकता हूँ और खूबसूरत लगता हूँ। कबूतर मुस्करा कर बोला, असल खूबसूरती दिल में होती है, ज़ाहिरी रंगों में नहीं। एक दिन तेज आंधी आई। तोता अपने खूबसूरत परों को बचाने में उलझ गया और दरख्त से गिरने लगा। कबूतर फौरन उड़ा और इसे सहारा देकर महफूज जगह पर ले गया। तोता शर्मिंदा हुआ और बोला, आज समझा कि असल खूबसूरती दोस्ती और नेकदिली में है। इस दिन के बाद तोता और कबूतर गहरे दोस्त बन गए। वो हर सुबह साथ उड़ते और सबको सिखाते, खूबसूरती दिल की होती है, रंगों की नहीं। पी